अगर खुदा को आपके मेरे चेहरे से इतनी दिक्कत थी तो वो हमारे चेहरे पर ही निकाब के साथ हमें पैदा करता है ना लड़कियों को। अग्री। Wake up to reality. ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों और बेटियों और मुसलमानों की औरतों से कह दो कि बाहर निकला करें तो अपने चेहरों पर चादर लटकाकर घूंघट निकाल लिया करें। ये चीज उनके लिए मूजिब शनाख्त तो इम्तियाज होगी, तो कोई उनको ईजा न देगा, और अल्लाह बख्शने वाला है, मेहरबान है।